बड़ी है ना गाय? बड़ी बड़ी है। एक महीना बाकी है? 1 मंथ बाकी है सर। हाँ 1 महीना बाकी है सर। साड़ी शुद्धि है बिल्कुल। बढ़िया। बड़ी हाइट वेट में तो बढ़िया। हाँ पेट में बढ़िया सर। बांधो। कितना दूध दिया पहले पहला बिस्तर में? पहले वेतर ने 20 लीटर दूध दिया सर इसमें। 20 लीटर दिया है। हाँ जी सर। इस बार एक 25 कर जाएगी। हाँ जी पक्का। अच्छा। दूसरा वेतर है सर। चलो ठीक है। हाँ